निंद बिंद नहीं जियो ना जिंदो, तदो ना किते निंदिया सी ना खुशामत सी, ना कोई जीवात्मा सी ना कोई जिंद सी, ना तद गोरख ना माचिंदो, तदो ना गोरख सी ना मशिंद्र नाथ सी, ना तद ज्ञान त्यान कुल उपत ना को गणत गणायदा, तदो ना किते धार्मिक पुस्तकां दी ज्ञान चर्चा सी, ना किते समाधि स्थित ध्यान सी, तदो ना किते कुलां दी उत्पत्ति सी अते ना ही कोई चंगी कुल विच जम्मण दा माण करदा सी, वर्ण भेख नहीं ब्राह्मण खत्री, तदो ना कोई ब्राह्मण खत्री आदक वर्ण सन, ना किते जोगी संजम आदक भेख सन, देओ न देहुरा गौ गायत्री, तदो ना कोई देवता सी ना ही देवते दा मंदर सी, तदो ना कोई गाओ सी ना किते गायत्री सी, होम जग नहीं तीर्थ नावण ना को पूजा लाएदा, ना किते हवन सन ना जग हो रे सन, ना किते तीर्था दा इशनान सी आते ना ही कोई दे पूजा कर रहा सी, ना को मुल्ला ना को काजी, तदो ना कोई मौलवी सी ना ही कोई काजी सी, ना को शेख मसायक हाजी, ना कोई शेख सी ना हाजी सी, रैयत राव ना हो मैं दुनिया ना को कहन कहायदा, तदो ना किते प्रजा सी ना कोई राजा सी, ना किते दुनिया वाली होमे ही सी ना कोई एहो जेही गल ही करण वाला सी, पाओ ना भगती ना सेव सकती, तदो ना किते प्रेम सी ना किते भगती सी, ना किते जड़ सी ना चेतन सी, साजन मीत बिंद नहीं रखती, तदो ना किते कोई सज्जन सी ना मित्र सी, ना किते पिता दा वीरस सी ना माँ दी रत सी, आपे साहो आपे वणजारा साचे एहो पाएदा, तदो परमात्मा आप ही शाह सी आप ही वणज करण वाला सी, तदो उस सदा थिर प्रभु नू एहो कुछ चंगा लगदा सी, बेद कतेब ना सिमरत सासत, तदो ना किते शास्त्र सिमरतियां ते वेद सन, ना किते कुरान अंजील आदिक शामी किताबा सन, पाठ पुराण उदय नहीं आसत, तदो किते पुराना दे पाठ भी नहीं सन, तदो ना किते सूरज दा चानना सी ना डुबना सी, कहता बक्ता आप अगोचर आपे अलक लखाएदा, तदो ज्ञान इंद्रिया दी पहुंच तो परे रहन वाला परमात्मा आप ही बोलन चालन वाला सी, आप ही अदृश्य सी अते आप ही अपने आप नू प्रगट करन वाला सी, जातिस पाणा ता जगत उपाया, जदो उस परमात्मा नू चंगा लगा ता उसने जगत पैदा कर दिता, बाज कला आडान रहाया, इस सारे जगत खिलारी नू उसने किसे दिस दे सहारे तो बिना ही आपो अपने थां टिका दिता, ब्रह्मा बिसन महेश उपाए माया मोह वधाएदा, तदो उसने ब्रह्मा विष्णु अते शिव भी पैदा कर दिते, जगत विच माया दा मोह भी वधा दिता, विरले को गुर शब्द सुनाया, जिस किसे विरले बंदे नू गुरु ने उपदेश सुनाया, कर कर देखै हुकम सबाया, उसनू समझ आ गई के परमात्मा जगत पैदा करके आप ही संभाल कर रहा है, हर थां उसदा हुकम चल रहा है, खंड ब्रह्मांड पाताल अरंभे गुप्तोह प्रगटी आएदा, उस वाहिगुरु ने आप ही खंड ब्रह्मांड पाताल आदिक बनाए हन आते ओ आप ही गुप्त हालत तो प्रगट होया है, ताका अंत ना जाने कोई, कोई भी जीव परमात्मा दी ताकत दा अंत नहीं जान सकदा, पूरे गुरते सोजी होई, ए समझ पूरे गुरु तो पैंदी है, नानक साच रते बिसमादी बिसम पे गुण गाएदा, हे नानक जेड़े बंदे ओ सदा थे रहन वाले परमात्मा दे नाम रंग विच रंगे जांदे हन, ओ उस दी बेअंत ताकत दे कोतक वेख वेख के हैरान ही हैरान हुंदे हन, आते उस दे गुण गांदे रहंदे हन,
मारू महला पहला। राग मारू विच उचारण कीती हुई यह धन गुरु नानक देव जी की बाणी है। आपे आप उपाय निराला। परमात्मा आप ही अपने आप नू जगत दे रूप विच पैदा करके माया दे मोह तों निर्लेप भी रहिंदा है। साचा थान कियो दयाला। सदा थिर दयाल प्रभु इस शरीर नू अपने रहन लई थां बनांदा है। पौन पानी अग्नि का बंधन काया कोट रचाएदा। हवा पानी अग आदिक तत्ता दा मेल करके ओ वाहिगुरु शरीर किला रचदा है। नौ कर थापे थापन हारै। बनाने दी ताकत रखण वाले परमात्मा ने इस शरीर दे नौ कर करम इंद्रे बनाए हन। दसवें वासा अलख अपारै। दसवें घर दसवें द्वार विच उस अदृष्ट अते बेअंत प्रभु दी रिहायश है। सायर सपत परे जल निर्मल गुरमुख मैल ना लाएदा। जी माया दे मोह विच फस के अपने आप नू मलीन कर लैंदे हन, पर जेड़ा मनुख गुरु दे सन्मुख हुंदा है उस दे पंजे ज्ञान इंद्रे उस दा मन उस दी बुद्धि ये सत्ते ही सरोवर प्रभु दे नाम दे पवित्र जल नाल भरे रहिंदे हन। इस वास्ते उस नू माया दी मैल नहीं लगदी। रव सस दीपक जोत सबाई। परमात्मा ने आप ही सूरज चंद्रमा जगत दे दीवे बनाए हन। इना सूरज चंद्रमा आदिक दीव्यां विच सारी सृष्टि विच उसदी अपनी ही जोत चानण कर रही है। आपे कर वेखै वड्याई। ओ परमात्मा अपनी वड्याई आप वेखदा है। ज्योत स्वरूप सदा सुखदाता सच्चे सोभा पाएदा। ओ परमात्मा सदा चानण ही चानण है। ओ सदा जीवा नू सुख देण वाला है। जेड़ा जीव उसदा रूप हो जांदा है उसनू परमात्मा आप ही सोभा देंदा है। गढ़ मैं हाट पटन वापारा। परमात्मा दे रचे होए इस शरीर किले विच ज्ञान इंद्रे मानो शहर दे हट हन, जिथे परमात्मा आप ही व्यापार कर रहा है। पूरा तोल तोल है वणजारा। परमात्मा दा नाम ही एक ऐसा तोल है जिस दे राही किते वणज विच कोई घाटा नहीं पैंदा। इस पूरे तोल दे राही प्रभु वणजारा शरीर किले विच बैठ के आप ही नाम वखर तोलदा है। आपे रतन विसाहे लेवै आपे कीमत पाएदा। वाहिगुरु आप ही नाम रतन विहाजदा है, आप ही नाम रतन दा ठीक मुल पांदा है। कीमत पाई पावन हारै। कदर समझन वाला वाहिगुरु ही अपने नाम रतन दी कदर पा रहा है। वे परवाह पूरे भंडार है। जिसनू ए समझ देंदा है ओ उस वे परवाह परमात्मा दे भरे खजाने विच्चों नाम रतन प्राप्त करदा है। सर्ब कला ले आपे रहया गुरमुख किसे पुजाएदा। परमात्मा किसे विरले भागा वाले नू गुरु दे राही ए समझ बख्शदा है कि ओ आप ही अपनी सारी सत्या अपने अंदर रख के सब जीवां विच व्याप रहा है। नज़र करे पूरा गुर पेटै। जिस मनुख उत्ते परमात्मा मेहर दी निगाह करदा है उसनू पूरा सतगुरु मिल पैंदा है। जम जंदार ना मारै फेटै। जालम जम उस उत्ते कोई सट फेट नहीं कर सकदा। ज्यों जल अंतर कमल बिगासी आपे बिकस त्याएदा। जिमें पानी विच कौल फुल खिड़दा है निर्लेप रहिंदा है, तिमें परमात्मा आप ही उस मनुख दे अंदर खिड़ के अपने आप नू सिमरदा है। आपे वरखै अमृत तारा। जिस मनुख नू गुरु मिलांदा है उस दे अंदर परमात्मा आप ही नाम अमृत दियां तारा दी वरखा करदा है। रतन जवेहर लाल अपारा। जिस विच परमात्मा दे बेअंत गुण रूप रतन जवाहर अते लाल हुंदे हन। सतगुर मिलै ता पूरा पाईऐ प्रेम पदार्थ पाएदा। गुरु मिल पे ता पूरा परमात्मा मिल पैंदा है,
जिस मनुख नूं गुरु दे राहीं पूर्ण परमात्मा मिलदा है ओह प्रभु प्रेम दा अमोलक वखर प्राप्त कर लैंदा है। प्रेम पदार्थ लहै अमोलो। गुरु दी शरण पै के जिहड़ा मनुख प्रभु प्रेम दा कीमती सौदा हासिल कर लैंदा है कब ही ना घाटस पूरा तोलो। उसका यह सौदा घटदा नहीं, जद कदे भी तोलिया जाए उसका तोल पूरा ही निकलेगा। भाव माया दे भावें कई हल्ले पे होण, उसका प्रभु चरणा वाला प्रेम डोलदा नहीं। सच्चे का व्यापारी होवै सचो सौदा पाएदा। जेड़ा मनुख सदा थिर रहन वाले प्रभु दे नाम का व्यापार करन लग पैंदा है ओह ए सदा थिर नाम का सौदा ही लददा है। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।